أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. میں اپنے تمام سبسکرائبر کو اور نون سبسکرائبر کو اپنے چینل میں ویلکم کرتا ہوں اور میں یہی کہوں گا کہ میرے زیادہ سے زیادہ جو میرے چینل کو میرے ساتھ لنک ہیں وہ زیادہ سے زیادہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں. تو شیئر زیادہ سے زیادہ کریں، ریکمینڈ کریں لوگوں کو تاکہ ان کا بھی زیادہ سے زیادہ بینیفٹ ہو سکے. آج میں لے کے آیا ہوں MGT401 کے MCQs جو فائنینشیل اکاؤنٹنگ ٹو ہے. بہت زیادہ آسان MCQs آتے ہیں اس کے، اگر انسان نے بک ریڈ کی ہو اچھے سے تو کافی اچھے سے جی بھی آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آگے ہم چلتے ہیں، اس کو بڑھانے کی بڑھتے ہیں اس لیکچر کی طرف. پہلا ایم سی کیوز پڑھتے ہیں. پہلا ایم سی کیوز کیا ہے؟ پہلا ایم سی کیوز یہ ہے کہ وچ آف دی فالوئنگ از ناٹ کلاسیفائنگ آف دی کرنٹ ایسٹ ود رسپیکٹ آف دی کمپنی آرڈیننس 1984 کے مطابق وہ بتائیں کہ جس میں کرنٹ ایسٹ نہیں آتا. دیکھیں جی، کیش بیلنس آپ کا کرنٹ ایسٹ ہوتا ہے، یہ بیلنس شیٹ کے کرنٹ سائڈ پہ آتا ہے، ایسٹ سائڈ پہ آتا ہے. اور بینک بیلنس بھی آپ کا کرنٹ ایسٹ ہوتا ہے، یہ بھی آپ کی بیلنس شیٹ کی ایسٹ سائڈ پہ آتا ہے، کرنٹ ایسٹ سائڈ کی. اور مارکیٹیبل سیکیورٹی بھی آپ کے کرنٹ ایسٹ ہوتی ہیں، یہ بھی آپ کے کرنٹ ایسٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو پرمیسز آپ کے جو ہوتے ہیں فکس ایسٹ ہوتے ہیں، فکس ایف اے لکھوں گا، فکس ایسٹ ہوتے ہیں یہ آپ کے، تو اس کو ہم کرنٹ ایسٹ نہیں کہتے. ٹھیک ہے، تو آئی ہوپ سو آپ کو سمجھ لگی ہوگی. آگے دیکھتے ہیں، دوسرا ایم سی کیوز پڑھتے ہیں. دی ریٹرن ڈاؤن ویلیو آف دی ایسٹس، جو ریٹرن ڈاؤن ویلیو ایسٹس ہے اس کا فارمولا ہے کہ کاسٹ اور لیس کر دیں ہیں آپ، لیس کر دیتے ہیں اکیومولیٹڈ ڈیپریشیشن. اکیومولیٹڈ ڈیپریشیشن آپ جب لیس کرتے ہیں تو اس کے بعد جو اماؤنٹ آتی ہے وہ ڈبلیو ڈی وی کہتے ہیں، ریٹرن ڈاؤن ویلیو میتھڈ کراتی ہے. تو یہ آپ کا بالکل آنسر. اچھا، یہ اس کاسٹ کو اوریجنل کاسٹ بھی کہتے ہیں. تو یہ جو آپ کی آئی ہے، ریٹرن ڈاؤن ویلیو کو بک ویلیو بھی کہتے ہیں، بک ویلیو بھی کہتے ہیں. تو بک ویلیو کے بعد اکیومولیٹڈ ڈیپریشیشن لیس نہیں ہوتی، اور یہ اوریجنل کاسٹ اور اس کو اسکریپ ویلیو کہتے ہیں ہم. ٹھیک ہے، تو ایسے نہیں ہوتا، اکیومولیٹڈ ڈیپریشیشن آپ نے لیس کرنی ہوتی ہے. تو یہ آپ کا بنتا ہے، یہ اسکریپ ویلیو کے بعد تو آپ کی وہ بنتی ہے نا، کاسٹ ہی بنتی ہے جو رہ جاتی ہے. ٹھیک ہے، یہ ڈسپوزل کے معاملے میں آتا ہے، یہ جو ڈسپوزل کے معاملے میں آتا ہے. ٹھیک ٹھیک، آگے دیکھیں، یہ ڈسپوزل کے معاملے میں بھی آ جاتا ہے. ویسے بھی آپ کا فارمولا ایک، ٹھیک ہے، یہ ڈیپریشیشن کیلکولیٹ کرنے کا ایک فارمولا ڈیوائڈیڈ بائی یوزفل لائف کر دے. تو وچ آف دی فالوئنگ اینٹیٹی از نان پروفٹ اوریٹینٹ اینٹیٹی، کہ بتائیں اس میں سے نان پروفٹ آرگنائزیشن کون سا ہے. نان پروفٹ آرگنائزیشن کون سی ہیں تو وہ بتائیں. دیکھو جی، یہ بھی سول پروپرائٹرشپ بھی آپ کا پروفٹ آرگنائزیشن ہوتا ہے، پارٹنرشپ بھی آپ کا پروفٹ آرگنائزیشن ہوتا ہے، اور کمپنیز بھی آپ کا پروفٹ آرگنائزیشن ہے. فاؤنڈیشنز آپ کے سوشلزم ہوتے ہیں جس میں فنڈ دیتے ہیں کچھ لوگ، جیسے چیریٹی ہو گیا. ٹھیک ہے، اسکول، گورنمنٹ اسکولز ہو گئے، تو یہ ابھی آپ کے نان پروفٹ آرگنائزیشن ہیں. ٹھیک ہے، تو آگے دیکھتے ہیں، کہتا ہے آل آف دی فالوئنگ آر فکس ایسٹ ایکسپیکٹ. اب اس میں کہتا ہے فکس ایسٹ بتائیں، لیکن سوائے، دیکھیں، مشینری آپ کا فکس ایسٹ ہوتا ہے، فری ہولڈ لینڈ آپ بھی فکس ایسٹ ہوتا ہے، اور لیز ہولڈ لینڈ بھی آپ کا ایسٹ ہوتا ہے. اب مارکیٹیبل سیکیورٹی ہم نے اوپر پڑھا تھا ہمارا کیا ہے، کرنٹ ایسٹ ہے. اب یہ فری ہولڈ لینڈ اور لیز ہولڈ لینڈ. اچھا، اس میں ایک اور ایم سی کیو آتا ہے، اس نے کہا فکس ایسٹ بتائیں. ٹھیک ہے، فکس ایسٹ تو آپ کے ہو گئے. اب وہ آپ کو یہ بھی پوچھ سکتا ہے کہ بتائیں ڈیپریشیشن کس پہ چارج نہیں ہوتی. ایک ہوتا ہے، ویسے آپ تو لینڈ ہم کرتے ہیں، لینڈ لکھ دیتے ہیں. ٹھیک ہے،
तो लैंड पे नहीं होती। लेकिन अगर वो इस तरह के एमसीक्यूज दे दे कि बताएं फिक्स एसेट डेप्रिसिएशन किस पे चार्ज नहीं होती, तो दो ऑप्शन दिए हो, मतलब आपकी मशीन दी हो और फ्री होल्ड लैंड दिया हो, लीज होल्ड लैंड दिया हो और प्लांट दे दिया हो, तो आप किसको चुनेंगे? तो आपको मैं यही कहूँगा कि फ्री होल्ड लैंड के ऊपर डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं होती, लेकिन लीज होल्ड लैंड जो होती है ना, जो आपने लीज पे ली होती है उस पे हम डेप्रिसिएशन चार्ज करते हैं, लेकिन फ्री होल्ड लैंड के ऊपर डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं करते। ये बात में रखिएगा बस। इस तरह का भी एमसीक्यू आ सकता है। अच्छा जी, कहता है कि अ पार्टनरशिप फर्म हैज़ मैक्सिमम नंबर ऑफ द पार्टनर्स, तो सिंपल सी बात है, मैक्सिमम आपके 20 होने चाहिए, 20 ये तो सबको पता होना चाहिए, 20 मैक्सिमम होने चाहिए पार्टनरशिप एक्ट के मुताबिक, ठीक है। तो ये आपका एमसीक्यू थे, आगे चलते हैं। ये 20 आगे आ गया तो आपका ये क्लिक हो जाएगा, ये MGT401 के में भी दिया हुआ है। आगे देखते हैं कि विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट क्लासिफाइड, नॉट क्लासिफाइड करंट एसेट इज द विद रिस्पेक्ट टू द कंपनी ऑर्डिनेंस 1984, कि अब वो बताओ कि कंपनी एक्ट 94 के मुताबिक करंट एसेट कौन सा नहीं है। स्टॉक आपका करंट एसेट है, बिल्कुल, जनरल स्टोर भी आपके करंट एसेट होते हैं, स्पेयर पार्ट भी आपके करंट एसेट होते हैं, लेकिन बैंक ओवरड्राफ्ट आपकी लाइबिलिटी होती है। भाई आप बैंक से कुछ ज़्यादा पैसे निकाल लेते हो तो आपकी लाइबिलिटी बन जाती है, वो आपने वापस करनी ही करनी होती है, ठीक है। तो ये करंट लाइबिलिटी होती है आपकी। अच्छा जी, विच ऑफ द फॉलोइंग आई ए एस डील विद इन्वेंट्रीज, कि वो बताएं जो आई एस के मुताबिक इन्वेंट्री को डील करता है, तो इसका एक स्टैंडर्ड है IS2। IS2 आपका आपका इन्वेंट्री को डील करता है, IX16 आपका प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट को करता है, IS23 आपका बोरिंग कास्ट को करता है, और IS38 मेरे ख्याल से इंटेंजिबल एसेट को, मैंने कहा नहीं, इम्पेयरमेंट लॉस देख लीजिएगा, ये थोड़ा जेन स्किप हो गया, तो देख लीजिएगा इसको, ठीक है। तो आगे देखते हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग इज रिलेटेड टू दी IS32 एंड IS39, तो IS39 इसको IFRS भी कहते हैं, इसका 9 के मुताबिक है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में 9 के मुताबिक ये आपकी आई हुई है, तो ये प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट IS16 है, इन्वेंट्री आपका IS2 है, हमने पढ़ा हुआ है, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपकी प्रेजेंटेशन IS1 में होती है, ठीक है, प्रेजेंटेशन के ऊपर होती है इसकी, ठीक है, सही है। आगे देखें, आगे देखते हैं कि IS16 डील, वो मैं बता दिया, IS16 डील प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट होता है, देखो ये पिछले एमसीक्यूज में ही एमसीक्यूज आए हुए हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं ताकि वीडियो लंबी ना हो जाए, तो आगे चलते हैं जी। विच ऑफ द फॉलोइंग इज मी हेल्ड वंस इन द लाइफ ऑफ द कंपनीज, कंपनीज के मुताबिक, मतलब एक मरतबा जो कंपनी हेल्ड रहती है वो क्या होती है, स्टेचुरी मीटिंग होती है आपकी, एक मरतबा की जाती है ये, ठीक है, ये बाय लीगली होती है, तो इसको रखना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो एनुअल जनरल मीटिंग हर साल होती है, ठीक है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी भी मीटिंग होती है, लेकिन वो जब आपको स्पेशल मीटिंग के मुताबिक इसको करना हो उस हिसाब से हो जाती है। अच्छा, ये विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ क्वालिफाई एसेट, क्वालिफाई एसेट कौन से नहीं है, नाटो पावर प्लान बीइंग इन द प्रोसेस ऑफ द मैन्युफैक्चरिंग, ये होते हैं क्वालिफाई होते हैं, कहता है आप इसमें क्वालिफाई एसेट पढ़ो तो ये होंगे। इन्वेंट्रीज रिक्वायर्ड सब्सटेंशियली पीरियड ऑफ द फॉर मैन्युफैक्चरिंग होते हैं, और स्पेशल ऑर्डर फॉर द स्पेशल इन्वेंट्री विल बी मैन्युफैक्चर, ये भी होते हैं, लेकिन एसेट रेडी फॉर यूज़ आपका क्वालिफाई एसेट नहीं होता है, ठीक है, ये बात ज़हन में रखिएगा। जब आपका रेडी फॉर यूज़ हो गया तो आपने इसको क्वालिफाई के तौर पर नहीं लेके जाना। विच ऑफ द फॉलोइंग विच ऑफ द फॉलोइंग इज ओरिजिनल एंड प्लान्ड इन्वेस्टिगेशन अंडरटेकन विद द प्रोस्पेक्टिव ऑफ द गेनिंग न्यू साइंटिफिक टेक्निक्स
टेक्निकल नॉलेज एंड अंडरस्टैंडिंग, तो रिसर्च आपकी इसके मुताबिक की जाती है, रिसर्च के मुताबिक ही आपकी न्यू साइंटिफिक और टेक्निकल नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग को किया जाता है, डेवलपमेंट को नहीं किया जाता, ना अकाउंटिंग ना ऑडिट के मुताबिक किया जाता है, ठीक है। हाँ ये था ना। अब ये इनटेंजिबल एसेट होते हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग आई एस डील विद द इनटेंजिबल एसेट, तो इनटेंजिबल एसेट के लिए आई एस 38 होता है, ठीक है। तो ये फर्स्ट आपकी रेफरेंस प्रेजेंटेशन होती है, 23 बोरिंग कास्ट होता है, और 36 आपका प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट होता है। तो ये स्टैंडर्ड आपके याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये पूछता है बार बार, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें तो आपका थ्रेटिकल बताया हुआ है, लेकिन ये इसके साथ न्यूमेरिकल भी आते हैं, अगर आप सी ओ होल्डर के बंदे हो तो आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी खुद ही। कहते हैं विच ऑफ द फॉलोइंग इज टाइप ऑफ द स्टॉक ऑफ द मैनुफैक्चरिंग, मैनुफैक्चरिंग की एक कंसेप्ट देखिएगा मेरा, एक मैं आपको बताता हूँ। मैनुफैक्चरिंग चीज़ वो होती है, मैनुफैक्चरिंग कंसर्न वो होते हैं जो बनी बनाई मटीरियल लेते हैं, उसको उसके ऊपर वर्किंग प्रोसेस करते हैं और उसको फिनिश गुड में चेंज कर देते हैं। ये ट्रेडर जो ट्रेडर होते हैं बनी बनाई चीज़ लेते हैं और उसको बेच देते हैं, लेकिन मैनुफैक्चरिंग रॉ मटेरियल परचेज करते हैं, उसको वर्किंग उसके ऊपर वर्क करते हैं, वर्किंग प्रोसेस करते हैं, फिर उसको फिनिश गुड में चेंज कर देते हैं। तो इसका मतलब है ये ऑल ऑफ दीज होगा ऑप्शन जो मैंने आपको बताया है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। विच ऑफ द फॉलोइंग इज मेथड ऑफ द स्टॉक वैल्यूएशन, स्टॉक वैल्यूएशन का मेथड कौन सा हम मेथड यूज़ करते हैं, डिमिशिंग बैलेंस मेथड, ये तो डेप्रिसिएशन में होता है ना भाई, रिटर्न डाउन वैल्यू भी डेप्रिसिएशन में होता है, सम ऑफ द डिजिट मेथड भी डेप्रिसिएशन में होता है, स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन मेथड आपका स्टॉक वैल्यूएशन में होता है। तो ये एक सिंपल सा आंसर था और आई होप सो आपको अच्छा लगा होगा। ऑल ऑफ द फॉलोइंग आर फिक्स एसेट एक्सपेक्ट, ये फिर वापस वही आ गया। तो आप देखें इसमें कौन कौन से ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आपको ये आसान लगना चाहिए ये आपके सामने। तो मार्केटेबल सिक्योरिटी ही दोबारा दिया हुआ है, तो ये हम पढ़ा चुके हैं ऊपर से, तो आपको मुश्किल नहीं लगेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। विच ऑफ द फॉलोइंग शेड्यूल प्रोवाइड डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट ऑफ द लिस्टेड कंपनीज अंडर द अंडर कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984। तो किस शेड्यूल के मुताबिक होते हैं, तो ये फोर शेड्यूल के मुताबिक होती हैं, तो आपको पढ़ना चाहिए इसके ऊपर, 4, 5, 6 शेड्यूल के मुताबिक शेड्यूल पढ़ने चाहिए। ये शेड्यूल बस थोड़े से पते रख लीजिएगा, जो इम्पोर्टेंट है बहुत ज़्यादा कंपनी के मुताबिक, ठीक है, तो वो देख लीजिएगा, पूछ सकता है आपसे। अच्छा जी आगे देखते हैं। विच ऑफ द फॉलोइंग इन्वेस्टमेंट आर रिकॉर्डिंग यूजिंग कॉस्ट मेथड, कॉस्ट मेथड के मुताबिक, सॉरी चलिए कॉस्ट देखें, इन्वेस्टमेंट मेड फॉर द लॉन्ग पीरियड, इन्वेस्टमेंट फॉर द शॉर्टर पीरियड ऑफ द शॉर्टर पीरियड, इन्वेस्टमेंट मेड फॉर द शॉर्टर एंड लॉन्गर पीरियड। देखो जी आपका जो रिकॉर्डिंग यूजिंग कॉस्ट मेथड होता है ना, वो शॉर्ट टर्म के लिए ही होता है, क्योंकि आपको पता है कि आपकी जो कंपनीज आपके कंपेटिटर हैं बहुत ज़्यादा इन हो गई अब कंपनियों के, तो उसको अपनी जो कॉस्ट मेथड होता है वो शॉर्ट टर्म के लिए ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जब करता है कि बंदा, उसको शॉर्ट टर्म के लिए देखना पड़ता है। लॉन्ग टर्म तो फिर एक प्रोजेक्ट लादा आ जाता है ना, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए उसको कॉस्ट मेथड बहुत ही हेल्पफुल देता है, ठीक है। आगे देखते हैं। एन इंटरप्राइज विड बी सब्सिडरी ऑफ द एन अदर इंटरप्राइज इफ डैट इन्वेस्टर इंटरप्राइज आर कंट्रोल द सब्सिडरी रिक्वायर रिप्रेजेंट। तो जब भी कोई बंदा, एक पेरेंट कंपनी होती है, एक सब्सिडरी कंपनी होती है, पेरेंट कंपनी वो होती है जब कोई किसी कंपनी की, मैसे ए कंपनी और बी कंपनी है, ए कंपनी बी की 50% से ऊपर शेयर खरीद लेता है, तो इसका मतलब है कि वो उसके ऊपर होल्डिंग रखने लग गया, एक बंदा उसके ऊपर होल्डिंग रखने लग गया, वो उसका सब्सिडरी हो जाता है, तो इसलिए इसका क्या होगा, होल्डिंग कंपनी होगी, तो उसके ऊपर होल्ड हो जाता है, ठीक है, तो ये बी होगा, ठीक है। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट मेथड ऑफ द स्टॉक वैल्यूएशन, तो फेफो मेथड, एवरेज मेथड, स्टॉक एवरेज, स्ट्रेट लाइन मेथड नहीं होता भाई, नॉट उसने लिखा हुआ है, ये बाकी होते हैं लेकिन ये नहीं होता, ठीक है, तो नॉट पूछा हुआ है, कन्फ्यूज नहीं हो जाना, दर अंधों की तरह क्लिक नहीं कर देना आपने, ठीक है। आगे देखते हैं। विच ऑफ द फॉलोइंग आई एस रिलेटेड कंसोलिडेशन एंड सेपरेटली फ्रेंच स्टेटमेंट के मुताबिक, देखते हैं कि इसको कौन सा डील करते हैं, सॉरी मैं इसको क्रॉस कर देता हूँ, कि आगे आई एस 27 कंसोलिडेशन, और जो मेरे पीछे एम सी का वो इसको
डील करता है। तो ये देखिएगा, कंसोलिडेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अगर आप ये आपको थ्रेटिकली थोड़ा पढ़ाया गया, आपको कंसोलिडेशन में ख्याल से एडवांस डिफरेंशियल अकाउंटिंग में थोड़ा सा दिया होगा, लेकिन एडवांस अकाउंटिंग में आपको बड़ा अच्छे तरीके से समझाया होगा। तो 27 है या इस 27 है, तो बड़ा एक अच्छा सा टॉपिक है, इंटरनेशनल कंपनी में इस्तेमाल होता ही है। तो ये जो उस बंदा सीख लेता है तो उसके लिए हेल्पफुल होती है। विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज मैथड वैल्यू, मैथड आप बताना है, डिमिशिंग भी नहीं होता, ये वही बैलेंस आ गया तो हमने पढ़ा हुआ है। तो हम चले जाते हैं, ये इस तरह के एमसीक्यूज नहीं आते हैं, इसे अवॉइड करें, ठीक है। तो मैं नहीं पढ़ूंगा, आगे देखें। विच ऑफ दी विच पढ़ लीजिएगा, आसान ही है। विच ऑफ द ट्रीटमेंट ऑफ द डेप्रिसिएशन इन अकाउंटिंग, तो डेप्रिसिएशन को एज अ एक्सपेंस चार्ज किया जाता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। रिजर्व भी नहीं होता, सरप्लस भी नहीं होता, लाइबिलिटी भी नहीं होती हमारी, तो ये नॉन कैश आइटम है। अब ये भी पूछ सकता है कि डेप्रिसिएशन बताओ नॉन कैश आइटम है कि कैश आइटम है, तो ये एक नॉन कैश आइटम है, तो इसके ऊपर इफेक्ट नहीं पड़ता वो कैश के ऊपर, ठीक है। आगे देखते हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग एग्जाम्पल ऑफ द डेवलपमेंट एक्टिविटीज, तो डिज़ाइन ऑफ द टूल्स ये भी होता है, डिज़ाइन ऑफ द कंस्ट्रक्शन ये भी होता है, डिज़ाइन ऑफ द कंस्ट्रक्शन ऑपरेटिंग ऑफ द प्लाइट प्लांट ये सब होते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, ये आपको आसान, इतना मुश्किल नहीं है। विच ऑफ द फॉलोइंग इज मैथड कैलकुलेटिंग द कॉस्ट ऑफ द इन्वेंट्री, कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री को कैलकुलेट का मेथड कौन सा यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो आपको एक मेथड होता है FIFO, एक एवरेज होता है, एक स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन होता है, तो ये तीनों मेथड यूज़ होते हैं कॉस्ट इन्वेंट्री कैलकुलेशन को करने के लिए, ठीक है। तो ये सारे किए नहीं जाते हैं, ठीक है। विच ऑफ द आगे बताते हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग इज रिलेटिंग विद द IS-23, तो ये बॉरोइंग कास्ट होता है, इसमें क्वालिफाई भी आता है, अमाउंट ऑफ द कैपिटलाइजेशन भी आता है, और बॉरोइंग कास्ट और कैपिटलेशन पीरियड भी आता है, ये ऑल ऑफ गिव ऑप्शन है, ठीक है। तो इतना मुश्किल नहीं है, तो आसान ही था, ठीक है। पार्टनरशिप फर्म हैज मैक्सिमम डैश नंबर ऑफ द पार्टनर 20 होते हैं, ये पीछे भी हमने पढ़ा था, ठीक है। आगे चलते हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग सेक्शन ऑफ द कंपनी, ये सेक्शन याद कर लीजिएगा, ऑर्डिनेंस रिलेटेड टू द एनुअल जनरल मीटिंग 158 के मुताबिक, एनुअल जनरल के सेक्शन के मुताबिक किया जाता है। विच ऑफ द फॉलोइंग द कंसिस्टम द मोर देन 20% द केस ऑफ द पार्टनरशिप, तो कंसिस्टम मोर देन 20% केस केस ऑफ द फर्स्ट फर्म लाइज डायरेक्टर फर्म ऑफ द डॉक्टर्स फर्म ऑफ द एसोसिएट, ये तीनों में किया जाता है, जब मोर देन आपके 20 होते हैं, ये तीनों में किए जाते हैं, ठीक है। सोल प्रॉपर्टी में तो एक ही होता है, वो नहीं होते हैं, ठीक है इसमें। और पार्टनरशिप सिंपल एक्ट 1932 के मुताबिक 20 होते हैं, उसके अगर ज़्यादा हो तो उसको कंसीडर नहीं किया जाता। अब देखें, विच ऑफ द फॉलोइंग इज रिलेटेड टू द अलाउड अल्टरनेटिव ट्रीटमेंट ऑफ द इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट कंट्रोल एंटिटीज, ठीक है। प्रोपोर्शनेट कंसोलिडेशन मेथड, इक्विटी मेथड को हम इसमें देखते हैं कि जो एलोकेट करता है अल्टरनेटिव ट्रीटमेंट ऑफ द इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट जॉइंट कंट्रोल एंटिटी जो होते हैं उनके ऊपर जो डिस्ट्रीब्यूशन की जाती है, जॉइंटली ट्रीटमेंट की जाती है, तो इक्विटी मेथड के जरिए की जाती है, कि इक्विटी मेथड कितने कितने परसेंटेज के हिसाब, कितने कितने इन्वेस्टमेंट उन्होंने किया, ठीक है। आगे देखते हैं, IS-16 फिर भी प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट डील करता है, ये एमसीक्यूज आया। कंपनी रजिस्टर्ड अंडर दी एक्ट 1984 के मुताबिक किया जाता है, 1984 के मुताबिक, ये आपको पीछे पड़े होंगे बुक में, इतनी आसान से एमसीक्यूज हैं और ये आपको आने चाहिए। अगर ये बंदा कोई एमसीक्यूज गलत करता है तो लाना था उसके पे ऊपर अकाउंटिंग पढ़ने के ऊपर, ठीक है। तो मैं यही कहूँगा, टू बी अलाउड अल्टरनेटिव ट्रीटमेंट विच ऑफ द फॉलोइंग इज मेथड इज यूज फॉर द स्टॉक वैल्यूएशन, तो उसने कहा टू अलाउड अल्टरनेटिव ट्रीटमेंट विच ऑफ द मेथड इज यूज ऑफ द स्टॉक वैल्यूएशन, तो अल्टरनेटिव FIFO है, LIFO है, वेवरेज, ये सारे होते हैं। तो इसमें कहता है कि जो अलो अल्टरनेटिव मेथड होता है वो LIFO होता है, ठीक है, FIFO की जगह, तो लास्ट इन फर्स्ट आउट एंड फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है। विच ऑफ द मेथड इज यूज फॉर द स्टॉक वैल्यूएशन, बोरिंग कास्ट के लिए आपका IS-30-23 होता है। विच ऑफ द फॉलोइंग टाइप ऑफ द स्टॉक ट्रेडिंग कंसर्न, ट्रेडिंग कंसर्न के लिए रॉ मटेरियल नहीं होता, वर्किंग प्रोसेस, मैंने आपको कहा स्टॉक इन ट्रेड होता है, बनी बनी चीज़ लेते हैं, बनी बनी चीज़ बेच देते हैं, इसमें मैंने ऊपर समझाया भी था आपको डिटेल के साथ, ठीक है। तो आगे चलते हैं, ये आपके सामने एमसीक्यू गुजरे,
कहता है कि विच ऑफ द विच इज़ द मीटिंग विच इज़ द मीटिंग रिक्वायरमेंट फॉर द डायरेक्टर ऑफ पब्लिक लिमिटेड कंपनीज। तो एटलीस्ट वन क्वार्टर आपने रखनी होती है रिक्वायरमेंट, और डायरेक्टर ने रखनी होती है मीटिंग एटलीस्ट वन इन ईच क्वार्टर। ईच क्वार्टर में आपको एक मतलब मीटिंग रखनी पड़ती ही है डायरेक्टर के मुताबिक। आगे देखते हैं विच ऑफ द फॉलोइंग इज प्राइम कास्ट। अब प्राइम कास्ट को प्राइम कास्ट का होता है डायरेक्ट मटीरियल प्लस डायरेक्ट लेबर होता है, सिंपल सा फार्मूला ये प्राइम कास्ट का। अब इसमें देखते हैं डायरेक्ट लेबर डायरेक्ट मटीरियल प्लस डायरेक्ट लेबर होता है, ये भी सही है। अब टोटल फैक्ट्री कास्ट में से आप फिक्स ओवरहेड निकाल दोगे, ये भी ठीक है क्योंकि फिक्स का ओवरहेड निकाल देंगे तो बाकी प्राइम कास्ट ही बचेगी ना। कन्वेयर कास्ट में से लेस फिक्स ओवरहेड का, तो प्लस देखो कन्वेयर कास्ट में फिक्स कास्ट लेस कर देंगे तो वो लेबर बढ़ता है, लेबर बच जाता है, और लेबर में डायरेक्ट मीटर ऐड कर दोगे तो आपका प्राइम कास्ट बन जाएगा। तो ये ऑल ऑफ गिव ऑप्शन है, ठीक है। तो आगे देखते हैं, चलें जी। विच ऑफ द फॉलोइंग एग्जाम्पल ऑफ द डेवलपमेंट ऑफ एक्टिविटीज़। तो ये पिछले ही एमसीक्यूज आ गया, तो ये आपका दोबारा हम नहीं पढ़ेंगे। आगे देखें विच ऑफ द फॉलोइंग इंटेंजिबल IAS 38, ये दोबारा फिर आ गया एमसीक्यू। देखें आपके बार बार एमसीक्यूज रिपीट हो रहे हैं, तो देख लीजिएगा इनको। विच ऑफ द कंसिडर क्लासिफिकेशन ऑफ द करंट एसेट विद रिस्पेक्ट ऑफ द इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आपके ये फिक्स एसेट होते हैं और ये आपके मार्केटेबल सिक्योरिटी होती है। तो आज का टॉपिक इधर ही ख़त्म होता है, 41 एमसीक्यूज है, इसके आगे भी एमसीक्यूज लेके आऊँगा। तो मैं यही कहूँगा कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। थैंक यू सो मच।